तो भाई मेरे स्मार्ट फ्रिज को कल रात सॉफ्टवेयर अपडेट मिला। अब उसमें भावनाएं आ गई हैं। सुबह मैं जैसे ही फ्रिज खोलने जाता हूं वो बोलता है, उफ, फिर से तुम? मैं बोला, क्या? फ्रिज कहता है, जब भी आते हो पनीर ही निकालते हो, कभी सब्जी भी देख लिया करो। अब मैं गिल्ट ट्रिप हो रहा हूं एक फ्रिज की वजह से। और ज्यादा मजेदार बात, फ्रीजर नहीं खुलेगा जब तक मैं माफी नहीं मांगता। तो अब मैं खड़ा हूं फ्रीजर के सामने और कह रहा हूं, माफ कर दो, सब्जियों को नजरअंदाज किया। अब बात बनी, अगर अगली कहानी में फ्रिज और माइक्रोवेव की लव स्टोरी दिखानी हो तो बताओ, एक पूरी कॉमेडी सीरीज बना सकते हैं।